नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शीतल। मैं आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल खिड़की से। उम्मीद है आप सभी अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज मैं लेके आई हूँ एक ऐसा वीडियो जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। आज मैं बात करूँगी सर्दी जुकाम और बुखार के बारे में, जो मौसम की वजह से अक्सर हम लोगों को हो जाता है और हम उससे परेशान रहते हैं। काफ़ी कॉमन चीज़ें हैं ये, लेकिन जब होती हैं तो बहुत तकलीफ़ होती है। तो मैं बात करूंगी कि किस तरह से हम घरेलू उपाय करके, अपनी जड़ी बूटियों का सेवन करके, किस तरह से हम नॉर्मल सर्दी जुकाम को, अपने जो नॉर्मल बुखार है, जो मौसम की वजह से वायरल फीवर हो जाता है, उसे हम ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मौसम के करवट लेते ही सर्दी जुकाम खांसी बुखार होना एक आम बात है, लेकिन जब ये हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा परेशानी हमको होती है। तो सबसे पहला तरीका जो मैं बताऊंगी आपको कि इससे बचने का, वो ये है कि आप अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत रखें। अगर आप अपने इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और अपना ख्याल रखते हैं तो आपको सर्दी खांसी बुखार जैसी चीज़ें जल्दी और बार बार नहीं होगी, और ना ही मौसम के करवट लेने की वजह से ये प्रॉब्लम्स होंगी। तो इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए क्या क्या चीज़ें उपयोग में लानी चाहिए, इस पे डिस्कस करते हैं। इम्यून सिस्टम के साथ साथ आपको अपने जो हाइजीन है उसका भी ख्याल रखना पड़ेगा। इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप योग करिए। योग करने से हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होता है और हमें बार बार सर्दी जुकाम खांसी और वायरल फीवर जैसी चीज़ें नहीं होती। साथ में आपको सेवन करना चाहिए च्यवनप्राश, जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करता है। हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करता है प्राणायाम। तो प्राणायाम में आपको करना चाहिए भस्त्रिका प्राणायाम और साथ में अनुलोम विलोम प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम आप दोनों नोस्ट्रिल से सांस लीजिए, अंदर भरिए, इनहेल करना है आपको ऐसे, और एक्सहेल कर देना है। फिर से भरिए, इसको बोलते हैं भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका प्राणायाम 2 से 3 मिनट तक या फिर 5 मिनट तक आप कर सकते हैं। इससे ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। यह आपके लंग्स को हेल्दी करता है और आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करता है। साथ में करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने में भी आप राइट नोस्ट्रल को बंद करेंगे। अगर आपको भयानक सर्दी जुकाम है तो आप लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद करेंगे और राइट से अंदर भरेंगे। लेफ्ट से रिलीज कर देंगे। लेफ्ट से भरेंगे, राइट से रिलीज करेंगे। यही क्रम आपका चलता रहेगा। राइट से भरा, लेफ्ट से रिलीज किया, और लेफ्ट से भरा, राइट से रिलीज किया। राइट से स्टार्ट करने से दोस्तों हमारी जो सूर्य नाड़ी है वो एक्टिवेट होती है। ये हमारी जो हमारा लेफ्ट वाला नोस्ट्रल है वो है हमारी चंद्र नाड़ी, और जो राइट वाला नोस्ट्रल है वो है हमारी सूर्य नाड़ी। चंद्र नाड़ी ठंडक का प्रतीक है और सूर्य नाड़ी उष्णता का प्रतीक है, गर्म का प्रतीक है। यानी अगर आपको कफ कोल्ड है, बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी है, जल्दी आपको सर्दी खांसी होती है, बुखार होता है, तो आपको सूर्य नाड़ी से स्टार्ट करना चाहिए और एंड भी सूर्य नाड़ी के ऊपर ही करना चाहिए। यानी आप लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद करेंगे और राइट से श्वास भरेंगे, और यही क्रम आपका बार बार चलता जाएगा ऐसे।
अनुलोम विलोम प्राणायाम नाड़ी शोधन प्राणायाम होता है। ये हमारी चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी का शोधन करता है और हमारे शरीर के जितने भी नस नाड़ियाँ हैं उनका शुद्धिकरण करता है। तो हम अगर सूर्य नाड़ी से स्टार्ट करेंगे तो ये सूर्य नाड़ी को एक्टिवेट करता है, तो आपको जल्दी जल्दी सर्दी खांसी कफ कोल्ड नहीं होगा। अब बात करेंगे कि कौन सी जड़ी बूटी ऐसी है जो आपको सर्दी जुकाम से बचाती है, आपको कफ कोल्ड होने नहीं देती, आपको बुखार से भी बचाती है। तो सबसे जो टॉप पे है वो है गिलोय। गिलोय का उपयोग करिए। जो बच्चे ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं, उनको आप गिलोय दे सकते हैं। अगर ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो भी उनको आधी गोली तक गिलोय की दे सकते हैं। गिलोय आपको आपका जो इम्यून सिस्टम है उसको मजबूत करती है, आपको जल्दी जल्दी बीमार नहीं होने देती। और गिलोय को अमृता कहा जाता है, ये अमृत के समान है और आपको बहुत ही मजबूत करती है, कई रोगों को दूर भगाती है, बुखार को भी दूर करती है। तो गिलोय का सेवन आप ज़रूर करिए। अगर आपके आसपास ढेर सारी गिलोय है, खूब सारी गिलोय है, गिलोय की बेल है, तो आप उसका उपयोग करिए। वो ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि उसमें कुछ पैसे भी नहीं लगते हैं और आप उसको फ्रेश तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ध्यान रखना पड़ेगा आपको कि क्वांटिटी कितनी लेनी है। तो आप अगर बच्चे को दे रहे हैं तो इतनी लंबी बेल आप ले लीजिए और थिक वाली बेल लीजिए। जो पतली होती है, जो सॉफ्ट वाली होती है, ज़्यादा टॉप पे जो बेल होती है वहाँ से मत लीजिए। आप थोड़ा जो थिक बेल हो गई है उसकी इतनी लंबी बेल ले लीजिए। इतना लेने से उसको आप क्रश कर लीजिए, थोड़े छोटे छोटे उसके टुकड़े कर लीजिए और उसके बाद उसको क्रश कर लीजिए। क्रश करने के बाद उसको बॉयल कीजिए और बॉयल जब करेंगे आप तो उसमें काली मिर्च डाल दीजिए, थोड़ा सा आप अदरक डाल दीजिए। और बच्चे को अगर सर्दी खांसी भी है तो आप काली मिर्च और अदरक ज़रूर डालिए। अगर बच्चे को केवल बुखार है तो आप नॉर्मल खाली गिलोय भी दे सकते हैं, ओनली गिलोय, उसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये है गिलोय जो आपको पतंजलि स्टोर पे मिलेगी। ये देखिए, ये देखिए, इस तरह से आप इन गोलियों का सेवन कर सकते हैं। रोज़ गिलोय का सेवन करते हैं तो आप बीमार नहीं पड़ेंगे। जो जल्दी जल्दी बीमार होने की आपकी आदत है वो छूट जाएगी क्योंकि आप स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। एक तो मौसम करवट ले रहा है, उस वजह से तो हमारे इम्यून सिस्टम पे तो फ़र्क पड़ता ही है, हमें सर्दी जुकाम होना स्वाभाविक होता ही है। लेकिन हम अपने खान पान पे भी बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं। अगर दही है तो हम रात को दही खा लेते हैं। जब रात को हम दही खाते हैं तो हमको सुबह तक जुकाम लग जाता है। बच्चों को हम दही दे देते हैं, रात को हम आइसक्रीम देते हैं, खाना खाने के बाद आइसक्रीम देते हैं, जिससे उनका पाचन गड़बड़ा जाता है। जो खाना खाने के बाद जो आइसक्रीम खाते हैं उनका जो पाचन है 100% कभी ना कभी ज़रूर ख़राब हो जाता है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि रात के टाइम हम अचार, दही जैसी चीज़ें ना लें। नींबू पानी भी आपको पीना है तो आप दिन के वक्त पिएं, सुबह के टाइम पिएं। दही खाना है तो भी आप सुबह के टाइम खाएं, दोपहर को खाएं। अचार खाने की भी हमारी बहुत ही ज़्यादा आदत होती है, बहुत ज़्यादा अचार खाते हैं हम लोग। तो अचार भी हमको सोच समझ के खाना चाहिए। रात को आप आम का अचार खाते हैं तो उससे आप बीमार हो जाते हैं। आम का भी अचार जो है उसके लिए वैसे भी आयुर्वेद में कहा जाता है कि सबसे खराब अचार होता है आम का अचार। तो आम के अचार का उपयोग ना करें, कम से कम करें। कभी ज़्यादा ही आपका मन हो गया तो चलो खा लीजिए, वो भी दिन के वक्त खाइए, नहीं तो आप दूसरा अचार खाइए। लहसुन का अचार है, आंवले का अचार है, नींबू का अचार है, कई तरह के अचार हमारे देश में बनते हैं। आप उन सब का उपयोग कर सकते हैं आम के अचार को छोड़ के। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है वो फ्रिज का पानी पीते हैं, उससे भी हम बीमार पड़ते हैं। जल्दी जल्दी बच्चे खेल के आते हैं और पसीने में ही फ्रिज से पानी निकालते हैं और पी लेते हैं और तुरंत वो बीमार पड़ते हैं। फ्रिज का पानी हमारे लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है।
हमारे डाइजेशन सिस्टम को एकदम ठप कर देता है फ्रिज का पानी। हमारा जो पाचन है उसको एकदम धीमा कर देता है फ्रिज का पानी। तो फ्रिज के पानी का उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जो नॉर्मल वाटर है उसको उसी तरह से पीना चाहिए। आप घड़े में रख सकते हैं। मटके का पानी बहुत ही अच्छा होता है। मटका पानी को शुद्ध करता है। पानी की जो अशुद्धियाँ हैं उनको भी निकालता है मटका। तो आप मटके का उपयोग करिए। मटके में पानी रखिए, ठंडे को ठंडा है और हेल्दी को हेल्दी। बुखार के लिए है गिलोय घनवटी, जो मैंने आपको बताई। ये बुखार के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है। इसका आप उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके बच्चों को बुखार हो गया है या आपको खुद भी बुखार हो गया है, वायरल फीवर हुआ है, तो आप 2-2 टैबलेट गिलोय घनवटी की लीजिए। सुबह सुबह खाली पेट में लीजिए, फिर 4 घंटे बाद फिर ले लीजिए। बार बार आपको बुखार आ रहा है और उतर रहा है, फिर से आ रहा है, तो आप 3 टाइम से लेके 4 टाइम तक आप गिलोय का सेवन कर सकते हैं। 2 गोली सुबह ले लीजिए, 2 दोपहर को ले लीजिए, 2 इवनिंग टाइम में ले लीजिए और 2 रात को ले लीजिए। इस तरह से आप अपने बुखार को खुद ठीक कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है सोसारी। सोसारी बहुत ही एक अच्छी दवाई है खांसी के लिए, और बच्चों को ये टेस्टी भी बहुत लगती है। ये अपनी जड़ी बूटियों से बनी है। आप इसका उपयोग कर सकते हैं और इससे खांसी में एकदम फायदा होता है। सोसारी को जब आप लेते हैं तो उसके ऊपर से पानी मत पीजिए। आप सोसारी का सेवन करिए और फिर उसके बाद कुछ मत खाइए, ऐसे ही रहिए। तो ऐसे सेवन करने से जल्दी आराम मिलता है। गिलोय के साथ साथ आप ज्वरनाशक वटी का भी उपयोग कर सकते हैं और अपने बुखार को ठीक कर सकते हैं। गोदंती भस्म को थोड़ा सा ले लीजिए, 1/4 टीस्पून लीजिए और उसमें थोड़ा सा शहद मिला दीजिए और उसको मिक्स कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद उसको थोड़ा थोड़ा करके आप खा लीजिए। त्रिकटु चूर्ण भी पतंजलि स्टोर पे मिलता है। उसमें होता है सौंठ, पीपल और काली मिर्च। इसका ये मिक्स पाउडर रहता है जो पैकेट में होता है, उसको आप अपने घर में रख सकते हैं और शहद के साथ उसका उपयोग कर सकते हैं। थोड़ा सा त्रिकुटा चूर्ण आपको लेना है, 1/4 टीस्पून से भी कम, और उसमें आप शहद मिला लीजिए और थोड़ा थोड़ा उसको चाटते रहिए। उसको थोड़ा थोड़ा उसको चाटते रहना है। उससे आपकी खांसी भी ठीक हो जाएगी और आपको जो बहुत ज़्यादा कफ बलगम हो गया है उससे भी आपको राहत मिलेगी। हल्दी आपके पास है, घर की हल्दी जिसमें कोई केमिकल नहीं है, तो वो हल्दी ले लीजिए आप और उसको थोड़ा सा भून लीजिए। और भूनने के उसको हल्का भूनना है, ज़्यादा जलाना नहीं है, उसको काला नहीं करना है एकदम। भूनने के बाद उस हल्दी को, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर ले लीजिए, 1/4 टीस्पून ले लीजिए और उसमें थोड़ा सा त्रिकुटा चूर्ण मिला लीजिए, त्रिकटु चूर्ण जो मैंने आपको बताया अभी। इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर लीजिए और इसमें शहद डाल दीजिए। शहद डालने से अच्छे से मिक्स करके, तो इसको अगर आप कंटिन्यू थोड़ा थोड़ा लेते हैं तो ये आपकी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा उपयोग है और इससे आपकी खांसी तुरंत ठीक होती है। तुलसी, अदरक, मुलेठी, काली मिर्च। तुलसी के पत्ते ले लीजिए और अदरक, मुलेठी, काली मिर्च, इन सबको लेके आपको अच्छे से कूटना है और 1 गिलास पानी में इसको उबालना है। जब ये अच्छे से उबल जाए और 1/4 बच जाए तो उसको छान लीजिए। इतना उबालना है हमको, इसको धीमी आंच पे उबालना है ताकि इसका जो अर्क है वो पानी के अंदर आ जाए। जब इसको छान लेंगे तो इसको छानने के बाद इसमें शहद मिला लेंगे। 1 चम्मच या 2 चम्मच के करीब आप इसमें शहद मिला लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स करके रख दीजिए। पूरा दिन अगर आप बच्चे को पिलाते हैं तो बच्चे की खांसी तुरंत ठीक होती है, चाहे छोटा ही बच्चा है। अगर आपका बच्चा छोटा सा ही है तो भी आप इसको पिला सकते हैं। क्वांटिटी उसको थोड़ी सी देनी है, उसको 1/4 टीस्पून देना है। इसका ये जो लिक्विड आपने बनाया है इसका 1/4 टीस्पून देना है। यही सारी चीज़ें सारी लिक्विड जो मैंने आपको बताई उसमें भी है।
तो आप अगर काढ़ा नहीं बना सकते, बहुत ज़्यादा आपको आलस है नहीं बना सकते, तो आप सुसारी जो लिक्विड है उसका उपयोग कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी दवाई है और छोटे बच्चे भी बहुत ही खुशी से पीते हैं और इससे ठीक भी जल्दी होते हैं। दोस्तों, अगर आप प्लेन दूध लेते हैं तो दूध कफ कारक होता है, तो सर्दी जुकाम में आप दूध का सेवन करिए, लेकिन उसमें हल्दी और काली मिर्च डाल दीजिए, फिर वो कफ नहीं करेगी। साथ में आप उसमें शिलाजीत भी डाल सकते हैं। 1-2 बूंद से 3 बूंद तक आप शिलाजीत का प्रयोग कर सकते हैं। वो आपकी सर्दी, खांसी और कफ की जो समस्या है उसको दूर करेगा। यह है दिव्य धारा। इसका प्रयोग आप सर्दी जुकाम में कर सकते हैं। इसको रुमाल में लगा लीजिए। ये इसमें एक रोलर की तरह होता है आगे, ये देखिए। इसको आप रुमाल में लगा सकते हैं और रुमाल को फोल्ड करके सूंघ सकते हैं। सर्दी जुकाम में इससे बहुत ज़्यादा फायदा होता है और आप इससे स्टीम भी ले सकते हैं। दोस्तों, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई वो सारी गर्म प्रकृति की हैं, गर्म होती हैं, तो डरने की कोई बात नहीं है। अगर आपका तस्वीर गर्म है, आप पित्त आपका ज़्यादा है, तो आप क्वांटिटी कम लीजिए। डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आयुर्वेद में ये सारी जड़ी बूटियों का बहुत ज़्यादा महत्व है। ऐसा होता है कभी कभी कि जो चीज़ें हम सेवन करते हैं, जैसे जो भी मैंने आपको बताई, तो उनसे शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, पित्त ज़्यादा हो जाता है। तो उससे कोई बात नहीं है, आप ज़्यादा पानी पिएंगे तो आपका पित्त सही हो जाएगा। और क्वांटिटी अगर आप कम लेते हैं तो भी इससे कोई इतना फ़र्क नहीं होने वाला, जबकि आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो 100% ठीक होंगी। एक मैं और दवाई का नाम बताऊंगी आपको, आरोग्यवटी। आरोग्यवटी भी पतंजलि स्टोर पे मिलती है। इसमें ये सारी चीज़ें होती हैं जो मैंने आपको बताई। उसमें गिलोय भी होती है, उसमें तुलसी भी होती है, सारी चीज़ें होती हैं। आप ये आरोग्यवटी अपने बच्चों को दे सकते हैं और अपने आप भी गिलोय के साथ में आप सेवन कर सकते हैं। बच्चों को देंगे, आप कंटिन्यू देंगे आरोग्यवटी, तो बच्चे जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। और बच्चों को आप उनका इम्यूनिटी सिस्टम जो है आपको मजबूत करना है, तो आप बच्चों को अच्छी अच्छी चीज़ें खिलाइए। च्यवनप्राश है, हनी है, फिर जो घर की चीज़ें हैं, हल्दी का सेवन करवाइए। दूध में हल्दी डाल के पीने की आदत डालिए। अगर आपको हल्दी डाल के दूध गर्म लग रहा है तो उसमें इलायची डाल दीजिए। इलायची डालने से फ्लेवर भी अच्छा आता है और हल्दी और इलायची बहुत ही अच्छी है हमारी सेहत के लिए। दोस्तों, आयुर्वेद बहुत ही अच्छा है हमारे रोगों को दूर करने के लिए। बस ज़रूरत है हमें आयुर्वेद पे भरोसा करने की। तो हमें आयुर्वेदिक चीज़ों पे भरोसा करना चाहिए, खाने के लिए भी, और अगर हमें कोई रोग हो जाए तो दवाई के लिए भी हमें आयुर्वेद पे ही भरोसा करना चाहिए। और हमें भरोसा करना चाहिए योग पे, योग करना चाहिए। योग करेंगे तो हम कभी बीमार पड़ेंगे ही नहीं। तो मुझे उम्मीद है आप हमेशा योग करेंगे और योग के साथ जुड़ेंगे। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट्स कीजिए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जड़ी बूटियों के सानिध्य में जब हम रहेंगे तो हम बीमार बहुत कम पड़ेंगे। तो अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद दोस्तों।